ମୁଁ ଯଦି ତୋ ନିଜ କଥା ମନେ ରଖିଥାନ୍ତୁ ତାହେଲେ ମତେ ଆଜି ଏ କଥା କହିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିନଥାନ୍ତା। ତୁ ନିଜେ ମନେ ପକେଇଲୁ ତୋ ବାହାଘର ପରେ ତୁ କେତେ ଥର ରୋଷେଇ କଲାବେଳେ ଖାଦ୍ୟ ପଡ଼ିଛୁ? ସେତେବେଳେ କ'ଣ ମୁଁ ତତେ କେବେ କହିଛି ଯେ ତୁ କୋଉ କାମକୁ ନୁହଁ ତତେ କିଛି କରି ଆସେନି? ଖାଲି ସେତିକି ନୁହଁ ମା, ଆମ ବାହାଘର ପରେ ସୁଲେଖା ଯୋଉ ଗହଣା ହଜେଇ ଦେଇଥିଲେ ସେ କଥା ମନେ ଅଛି ନା? ଆଉ କାଲି ରାତିଠୁ ଏଇଠି ଗହଣାକୁ ନେଇ କେତେ ଘଟଣା ଘଟିଗଲା। ମୁଁ ବାରମ୍ବାର କହୁଛି ଗହଣା ମିଳିଯିବ ମିଳିଯିବ, ହେଲେ ସେ କଥା ସେ ଶୁଣିଲେ ତ? ଏ ଯାଇ ମିଳିଲା କି ମିଳିନି ତ? ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ମୋ ଗଳି ଖୋଲିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରନି, କହିଦଉଛି। ମୋ ଧନର ଭବିଷ୍ୟତ କ'ଣ ହବ ସେ କଥା ଭାବିକି ମୋ ଆଖିରୁ ନିଦ ହଜିଗଲାଣି। ବାବା ବାବା ଆଗଲୁ ଆଗର ଆଗ ମାନସ, ବାହା ହେଲା ପରେ ବି ତୁ ମା ହାତରୁ ଖାଉଛୁ, ମତେ ଦେଖିଲେ କ'ଣ ଭାବିବ କହିଲୁ? ବାବା ମୁଁ ତ ମନା କରୁଥିଲି କିନ୍ତୁ ମା ମା ମୋ କଥା ଶୁଣୁନାହାନ୍ତି। ଚୁପ୍, ତୁ ଚୁପ୍ କର, ତୁ କ'ଣ ମତେ ମନା କରିବୁ? ହଁ କ'ଣ ପାଇଁ ମତେ ମନା କରିବୁ? ସ୍ତ୍ରୀ ଆସିଲା ବୋଲି କ'ଣ ତୁ ସ୍ତ୍ରୀ କଥାରେ ଚାଲିବୁ? ଆଗର ଆଗ ହଁ ତୁ ଚାଲିଲୁ ମୋ ସାଙ୍ଗରେ। ଦିଦି ତୁ ଏ ଘରେ ରହିପାରିବୁନି, ତୁ ଏବେ ଚାଲ ମୋ ସାଙ୍ଗରେ ବ୍ୟାକ୍ ପ୍ୟାକ୍ କର। ଓକେ ଓକେ, ଟିକେ ଆସ୍ତେ କହ। ଆସ୍ତେ କ'ଣ ପାଇଁ କହିବି, ତୁ ଏସବୁ କ'ଣ ପାଇଁ ସହୁଛୁ? ତୁ ମୋ ସାଙ୍ଗରେ ଏବେ ଯିବୁ, ତୋ ବ୍ୟାକ୍ ପ୍ୟାକ୍ କର, ଚାଲ। କି ତୁ ଏମିତି କ'ଣ କହୁଛୁ କହିଲୁ? ତୁ ଟିକେ ଧୀରେ କହ, କି କ'ଣ ଏମିତି ଘର ଛାଡ଼ି ଚାଲିଯିବା କଥା କୁହେ? ଶୁଣ, କି ମୁଁ ଏ ଘରେ ବାହା ହେଇଛି, ଏ ଘରର ବୋହୁ ମୁଁ, ଆଉ ବୋହୁଟେ ହଠାତ୍ କେମିତି ଘର ଛାଡ଼ି ଚାଲିଯିବ? ଦିଦି ତୁ କ'ଣ ପାଇଁ ଏତେ ଚିନ୍ତା କରୁଛୁ? ମାନସଙ୍କ ମାଆଙ୍କ ମନଟା ଏତେ ଖରାପ ନୁହଁ, ବେଳେବେଳେ ତାଙ୍କ ମୁଣ୍ଡଟା ଗରମ ହେଇଯାଏ, ଆଉ ସେ ରାଗିକି ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ଏମିତି କହିଦିଅନ୍ତି। ତୁ ହଠାତ୍ ଆସି ଏମିତି ଗୋଟେ ଘଟଣା ଦେଖିଥିଲୁ ତ, ତତେ ସେଇଥିପାଇଁ ଏମିତି ଲାଗୁଛି। ଆଉ ତୁ ଛାଡ଼ ନା ଏସବୁ କଥା, ତୁ ଏଠି ବସେ, ଆରାମସେ ବସ, ମୁଁ ତୋ ପାଇଁ ଚା ନେଇକି ଆସୁଛି, ହେଲା? କିଛି ନ ଜାଣି ମଧୁର ବାପ ଘର ଲୋକ ଏଠିକି ଆସୁଛନ୍ତି କ'ଣ ପାଇଁ? ସେ କ'ଣ କରିବ, ତାକୁ ଠିକ ଭାବରେ କହିଲୁନି କାହିଁକି? କହିଦେଲେ କ'ଣ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରିୟ ନାତୁଣୀ ବୋଉ ସବୁ କରିଦେବ? ତାକୁ ତ କିଛି ବି ଆସେନି। ମାନେ ମା ଆଜି ସକାଳୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଠିକରେ ଚା ବି ସେ ଦେଇପାରିଲାନି। ଭାଉଜ ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ ବହୁତ କମ ମିଳନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ବୁଝିପାରୁନି ତମ ଘରେ ତାକୁ ନେଇକି ଏତେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ କ'ଣ ପାଇଁ, ଆଉ ସେ ବହୁତ ଦୁଃଖୀ ବି ଜଣାପଡ଼ୁଛି। ନାଇଁ ନାଇଁ, ଏଠି ଭାଉଜଙ୍କୁ ନେଇ କାହାର କିଛି ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାହିଁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଶ୍ରେୟସ ଭାଇ ଆଉ ମୁଁ ତ ସବୁବେଳେ ଭାଉଜଙ୍କ ପାଖେପାଖେ ରହୁଛୁ, କିନ୍ତୁ ତମେ ତ ବୁଝିପାରୁଥିବ ନା ସମସ୍ତଙ୍କର ଚିନ୍ତାଧାରା ଏକା ପରିକା ନୁହଁ, ସେଥିପାଇଁ। ଆରେ ତମେ ତ କେତେବେଳେ ଆସିଲଣି, ଚା ପିଇଲଣି? ଆଉ ତମେ ଟିକିଏ ଠିଆ ହୁଅ, ମୁଁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଚା ନେଇକି ଆସୁଛି। ଶ୍ରୁତି, ମୁଁ ଚା ନେଇ ଆସିଛି, ତମକୁ ମା ତଳେ ଖୋଜୁଛନ୍ତି। ହଁ ହଁ, ମୁଁ ଆସୁଛି। ଏଠି ଗ୍ରୀନ୍ ଟି ହୁଏନି, ସେଇଥିପାଇଁ ମୁଁ ତୋ ପାଇଁ କ୍ଷୀର ଚା କରି ଆଣିଛି। ଆଚ୍ଛା, ତୁ ଶ୍ରୁତିକୁ କିଛି ପଚାରୁଥିଲୁ କି? କାଇଁ ପଚାରିବିନି, ପଚାରିବି। ତୁ ଜାଣିଛୁ ରିସେପ୍ସନରେ ଯାହା ବି କିଛି ହେଲା ତାପରେ ତୋର ମାଙ୍କ କଥାକୁ ମାନିବାର ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ନାଇଁ, ତୁ ସେସବୁ କିଛି ବି ଶୁଣିଲୁନି। ତୁ ଜାଣିଛୁ ଯଦି ବାବା ମା ଏସବୁ କଥା ଜାଣିବେ ତାଙ୍କ ଅବସ୍ଥା କ'ଣ ହବ? ନା ନା, ଓକି ଖବରଦାର, ତୁ ଯେମିତି ଏକଥା ବାବା ଓ ମାଙ୍କୁ ନ କହୁ, ମୁଁ
मुठी सब संभादेवि मुझुनि तू से एक कह से अजथ विषय भाव टेनसन ने चाहूनी से मोपाई टेनसन नि मधु मधु तो भाई आसी तार किसी खावा पीवा कथा बुझीचु ना नहीं ना खाली सासु घर ना रे कही कही की तो पेट भर्ती कर दौचु आओ सब कथा कही देलुनी ना अपा तमें कबाट से पटे छिड़ाई सब कथा शुणुथिलो शुणुथिलो ना आउ जदी शुणुथिलो ताले मो मो भाई को सब कथा कहिछि ना नहीं से कथा पछरुछु कोन पई हे भगवान अरे मधु तू ये कोन कहउछु मते देखि त तको लागुछि जे मो कबाट कोन ठिया कि सब सुणे बोली अरे तो भाई आसीथिला मो भाबली से खाइबा पिबा कथा तू बुझिछु कि नाई मु टिके पछरबा को पळे आसीली आ जदि से कथा तते खराब लागुछि ठीक अछि मु पछरबेनि तू तर बुझु मोर कोन गला मु जाउछि अक्की तू बा छाटा ठंडा है जीबो नहीं पी दे दीदी तो दीदी चिंता कर जेजे माँ मु भीतर को आसपरि अरे मधु आलो पचार छु कौन भीतर को आपण को पई जलखिया आनथिले बा आजिरो जलखिया निश्चय अलग प्रकार मो नातुणी बो नहीं आसी तो ता हाथ में पूरा जादू अच्छी निश्चय बढ़िया लगे मधु कौन है मुह कहीं सुखु भाई कौन घर को पड़ेगा हाँ जेजेमा तो ते गोटे कथा कह शुणु मधु बहुत बड़ आशा करी कि मुझे तेज घर को बो कर तू भावु तोर स्नेह डर ए घर समस्ती को एकाठी तू बांधि रखिपारू
किंतु मारे इत्ते बड़ परिवार रे समस्त को एकाठी बांधी रखिबा एत सहज नुहे भरद्वाज परिवार रो मुरबी माने मो ससुर मते दायित्व दे जाइथिले मो भी सेई आशा रखी तो भली गोटे झियो को ए घर को मोर नातुणी बहु करके आनिछि किंतु जेजे मा मो कोन एत्ते बड़ दायित्व तुलेबा पई योग्य योग्यता कहा पाखरे नथाय कहिलु इच्छा थिले सबु संभव हि थाय तो गोटे एमिति बड़ परिवार को पसंद कलु किंतु ए बड़ परिवार रे समस्त चिंताधारा अलग अलग थाए तते किंतु समस्त को संभालिबा पई पड़िबो मन को किछि कथा कष्ट देले भी ताको सहिबा पई पड़िबो मन को बुझेबा पई पड़िबो बुद्धि खटेबा पई पड़िबो आउ तो सासु को तू केमिति संभालिबो से कथा भी तत शिखिबा पई पड़िबो एई होउछि गोटे झियो जीवन रो असल परीक्षा बाहाघर रो किछि दिन पर्यंत झियो मान को एमती कठिन परीक्षा देवा को पड़े निम फूल भली पिता आउ तापरे आस्ते आस्ते सब ठीक हो जाए मोर विश्वास अच्छे तू निश्चय पारिबो ए परिवार एबे तो परिवार हो सारी एबे टिके हसी दे आउ गोटे कथा शुण शाशु घर कथा बाप घरे आ बाप घर कथा शाशु घरे जत्ते कम कहिबु सेते भल एटा ए बुढ़ी रो अभिज्ञता रु कहुची बढ़िया है जी। मालो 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 ये घर मत खटे खटे मारी सारे देख लो जो काम मंगल हाथ न मारे से कम हो देख ना आचार बोतल थी खरार भी थो ना घर देख ला पल्ले लोक जीवन नष्ट हो घर कम कर बॉडी वॉश तो कोठे देखा जाओ नहीं कहाँ को पच्चरी भी हाँ मंगला दीदी बाहर अच्छी तंकु पच्चरी भी जाऊँ मंगला दीदी हाँ ना बाबू कौन कहूँ ना मुझे शावर ना बाबू ही जाऊँ थली कौन हो शावर साबुन दरकार दियो ना हालो हालो साबुन कथा कह दल जाऊ ना गाधुआ देखिबा नाही की
मंगला दीदी सेटा यूज्ड मते गोटे नुआ साबुन अच्छे दे दियो ना नुआ माल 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 ये जो कंजूस घर अने डी पी सी माछ को 5 दिन रखे खाउ जदी ये कहतनी नुआ साबुन सब कथा कह देल ना कोन तुम साबुन नथिले नाही बॉडी वॉश तो थिबो ना बॉडी वॉश बोतल टा बोते सॉरी जाए छी नुआ बोतल टा आने को गले हो ये इतने घोसी माजी है कि बॉडी पूरा वाह से कर दबा आओ देखो ना मतलब मुझे इतने घोसी है कि चिक चिक दिखाऊं जी आओ मतलब इंग्लिश से जोड़ा आ चुका नियम वो बात का पढ़चिया हाँ सेटा तो देखा जाओ जी हाँ अप्पा आ देखियो आ कौन है आ सू धीरे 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 मो अटैच रे बोते कोटे बॉडी वॉश बॉटल टे अच्छी मु तुमको आने की देखो छी निया सितु खोडिंग को एक कथा कहबा क पड़िबो तो मते सुनो थुल ना देख एबे मु कोन कर छी एबे पे आसी प असल मचा कौन वहाँ एक तो मालूम वाले घर की ही रखनी थी लो वहाँ मुंह कौन मंगला दीदी ए देखो ए टा होची बॉडी वॉश बोतल या को यूज करले माने व्यवहार करले आ अलग अलग साबुन व्यवहार करबा को पड़ेने एथिरे किछ प्रॉब्लम नाही ता छड़ा गोटे साबुन को एत्ते लोग व्यवहार करले माने भलो लागे ओ कोन कहियो तुम तमे हैं हमें समस्त परिवार सर अपवित्र नेछ हम समस्त घर चर्म रोग हेची आम जो साबुन व्यवहार करूँ तुम्हें सारे व्यवहार करें कहीं आम पर कौ कार तो गोटे साबुन व्यवहार करम तो कह किसी ना बड़ बाबा मुझे कह चाहन एक्चुअली फैक्चुअली किसी ना ओ तुम बाप घर गोटे अलग कायदा थी बोते हाँ दुख लगुच मानसटा केमती कही जाने तार संसार को आगे नहीं चल तू गोटे एमती बड़ परिवार को पसंद कलु किंतु ये बड़ परिवार रे समस्त चिंताधारा अलग अलग थाए तत्ते किंतु समस्त संभालिबा पड़ मन को किसी कथा कष्ट देले भी ताको सहिबा पड़ जान से बोतल दाम 200 कि 300 टंका भी अधिक हम सी तो कहू हाँ हम तो मत ना बहुत चाला कुछ हे भगवान झीला बड़ चाल मु छड़ा तुम धन को पूरा बेकारी कर दबो मंगला कोना एटे अछि बा सुन नुआ बहु दादी के असला परे गाथुआ करे जो बोतल दा अछि से बोतल दा नहीं असि बुझु जी झी को तो पारि हम बांटिया से ये कौन सी अपड़े काम कर सी कौन से अपड़े काम कर ये मंगला को गुट्टा है बा मार मार रे की राजनीति चल चलो ना Ha ha ha!
एटा तो मु रखुची तू का कुछ कहबुनि बुझलु ए घरे बॉडी वॉश बॉटल सेटा पर मंगला केति पाइले कहा रही थे पारे डरई देला को कहूना से बॉडी वॉश बॉटल टा का रो माल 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 मारो ये मंगला को तमे कोन स्टुपिड भाबी छ ना कोन भाबी छ सब तो कथा म पेट आदा करनबो मु किछ कहबिल ना मु पलाउ छी सकाळ घटना पई बोधे एबि भी रागी छन आउ किछ हेनी तो मु गला परे किछ गड़बड़ हेतला कि अरे मु किछ पचाउ छी छु पचो कोन पई कोन कहबी आउ काहा को कहबी अरे बाबा सकाळे आमलेट खाई पारिलिनी बोली तमे रागी छ ना सुनो आकुने किचन रखी दियो ड्रो मते ओटे आमलेट तयार करके खुवाई परिबो तमे सप्तरे आमलेट खाइबो काई सकाळे त मांग को कहि परलानी कि तमको आमलेट खाइबा को भल लागे बोली एबे केमते खाइबो अनु धना से मुड़ी खाइबू